नमस्ते मित्रों, भाइयों बहनों। ये जो सर्दी का मौसम आ रहा है, ये आ चुका है। इसमें सर्दी, जुकाम, कफ, साइनस का सूज जाना, छाती भरा रहना, ठंड लगना, बुखार हो जाना, ये सब आम कॉमन हो चुका है। इस समय मैं आपको 2-3 चीज़ें ऐसी बताने वाला हूँ जो आप घर पे कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं और ना 1 रुपये खर्च करने की जरूरत है, ना 1 मिनट फालतू समय कहीं लगाने की जरूरत है। आप घर पे करके और आपके इन सारे रोगों से आप मुक्ति पा सकते हैं। तो ये जो है मैं कुंजल बताने जा रहा हूँ। कुंजल कैसे करते हैं आप देखना, बहुत ही सहज है। गुनगुना पानी ले लो, थोड़ा उसमें नींबू निचोड़ लो, और जिनको बीपी की शिकायत नहीं है वो थोड़ा नमक मिला दें। जिनको बीपी है वो नमक मत मिला दें। जिनको कोई हृदय रोग है, टीबी है, फेफड़े कमजोर हैं, अधिक मोटापा है, सांस की तकलीफ, वो नहीं कर सकते इसको, उनके लिए मैं नीति बताने वाला हूँ। ये कुंजल आप घर पे करना सीखो। जितने युवा हैं, महिलाएं हैं, मोटे मोटे स्वस्थ व्यक्ति सब कर सकता है। इसमें 4-5 गिलास पानी पीना है और फिर बाहर फेंकना है। जल्दी जल्दी पीना है। ये मैंने पानी पी लिया 5-6 गिलास। मैं तो 2 लीटर लगभग पानी पीता हूँ। ये 2 लीटर का जग होगा और ये 1 गिलास पिया जा सकता है। पानी इतना पीना है छाती तक आ जाए और इसके बाद जगह ना बचे। अब ऐसे खड़ा होना है। आप घर बाथरूम में भी खड़े हो सकते हैं। नॉर्मली नहीं आता है तो मुंह में उंगली भी डाल सकते हैं।
लगभग पानी पूरा निकल गया, थोड़ा बहुत रह भी जाता है कोई दिक्कत नहीं। पूरा मेरा अमाशय खाली हो गया, पेट खाली हो गया। यद्यपि मैंने आज सुबह ही कुंजल किया था, पर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैंने आपको दिखाया। यह कुंजल करके कफ संबंधी रोगों का नाश किया जा सकता है। थोड़ा पॉज ले लो। 3 कुंजल के बाद जो लोग कुंजल नहीं कर सकते या कुंजल करने के बाद नेति भी कर सकते हैं, मान लो नाक खुला नहीं, जाम ही पड़ा हुआ, नेति करके अपने नासिका रंध्र की सफाई करें। और जो सूजन है, साइनस है, जो मस्तिष्क में माइग्रेन, मस्तिष्क में दर्द वगैरह है, वो सबको ठीक करें। कैसे देखिए, मुंह खोलना है ऐसा, इस नाक में भी ये हो गया मेरा नेति, दोनों नासिका। ये थोड़ा सा हल्का सा कम खुला हुआ था, ये भी खुल गया, ये भी खुल गया। दोनों नाक बिल्कुल स्वच्छ, मेरे मस्तिष्क फेफड़े बिल्कुल क्लीन हो गए। अब इसमें जब कफ ही नहीं रहा तो ना सड़ेगा ना कोई विकार होगा। 3 कुंजल और नेति करने के बाद नस्य करना होता है। नस्य क्या होता है? नाक में ऑयलिंग करना। थोड़ा सा गुनगुना तेल हो तो अच्छा है। 10-10 बूंद तेल दोनों नाक में टपकाने होते हैं। यह तेल अपने आप गले से होता हो फेफड़े तक पहुंच जाता है। अब नेक्स्ट हॉट फूड बात करने, 3 से 4 लीटर गर्म पानी रखना सहने योग। उसमें दोनों पैर उठा के डाल देने। मैं सिर्फ आपको डेमोन्स्ट्रेशन, दोनों पैर डाल दें। उससे पहले 1 कप गुनगुना पानी पी लें। यह तौलिया गीला करके निचोड़ के सर पे ऐसे रख लेने और कंबल ओढ़ सकते हैं, कंबल ओढ़ लें और 20-30 मिनट बैठे रहें। धीरे धीरे पसीना आ जाएगा। अगर पानी ठंडा होता जाता है तो 1-1 मग्गा निकालते रहें और 1 मग्गा गरम गरम फिर डालते रहें। ऐसा 25-30 मिनट करने। बीच बीच में गुनगुना पानी पी भी सकते हैं। यदि ये हो गया 4 काम: कुंजल, नेति, नस और गर्म पाद। अब एक काम रह गया जो मैं आपको यही समझा देता हूँ, वो है एनीमा का काम।
जिसको बस्ती क्रिया कहते हैं। आंतों की सफाई, जल बस्ती, कॉलन क्लीनिंग, उसमें क्या करना है, हम यहाँ पे लगवाते हैं, एनीमा तो लगवाते हैं। घर में आप सामान्य रूप से नहीं कर सकते, तो उसके लिए क्या है, हरर का काढ़ा, या आप अभयारिष्ट का सेवन करें, त्रिफला ले लें, 7-8 आंवले का रस निकाल लें, उसमें 2-3 नींबू निचोड़ लें और 1 लीटर पानी में मिला के गुनगुना करके धीरे धीरे उसको पिए और नीचे ऐसे बैठ जाए, ऐसे बैठ जाए थोड़ी देर ऐसे, तो थोड़ी देर में प्रेशर बन जाता है, आंतें शुद्ध हो जाती है। इसके लिए शंख प्रक्षालन की विधियां भी हैं। कोई करना चाहे तो हम करवाते हैं यहाँ पे शंख प्रक्षालन। घर पे भी कर सकते हैं, वो अलग है, वो मैंने बताया हुआ है, कई और वीडियोज हैं और वीडियो में डाल भी दूंगा। लेकिन अगर कम से कम त्रिफला ले लिया जाए या फिर सिरका ले लिया जाए गन्ने वगैरह का, तो उससे भी ठीक हो जाता है, पेट शुद्ध हो जाता है। कुछ नहीं तो आंवला और नींबू का ढेर सारा सेवन करें। संतरा कीनू आता है, ढेर सारा, एक दिन संतरा पे रह जाए तो भी ठीक हो जाता है। एक दिन गन्ने के रस 4-5 बार पिया जाए, उससे ही पेट साफ हो जाता है। ढेर सारी मात्रा में पपीता खा ले तो भी साफ हो जाता है। कुछ भी करके पेट की सफाई करनी जरूरी। जैसे शरीर शुद्ध होगा, 2 से 3 दिन में बुखार, जुकाम, सर्दी, कफ, साइनस, जो गला भरा रहता है, सब ठीक हो जाता है। ये 5 काम याद करें। मैं पुनः रिपीट करके समाप्त कर रहा हूँ। कुंजल, जो मैंने उल्टी गिरी, फेफड़े साफ की, नेति, जो मैंने नासिका रंध्र की सफाई करी, तीसरा नस से जो नाक में हमने ऑयलिंग करा, ये रात को अगर आप ऐसे भी कर दो रोज, तो आपका कभी भी यहाँ चौकनेस नहीं होगा। चौथा गर्म पाद, जो पैरों को हॉट फुट किया, और 5वां काम बस्ती क्रिया, जो हमने आंतों की सफाई करी। ये 5 काम यदि कर लिया जाए, 7 दिन भी कर लें हर 3 महीने पे, जब मौसम चेंज हो जाता है, आप बीमार ही नहीं पड़ते। यही मल जब सफाई नहीं होता, रुक जाता है, तो बड़े रूप में संचय होकर सिस्टम को डिस्टर्ब करता है और फिर मनुष्य बीमार पड़ता है। तो आप जिसमें से जो कुछ कर सकते हैं घर पे करें, और आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। धन्यवाद। जय श्री राम।